बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने प्याज लहसुन अदरक का पेस्ट बना लिया, उसको फ्राई कर लिया। अभी हम इसमें शामिल करेंगे चिकन। देख सकते हैं चिकन हमारा अच्छी तरह से फ्राई हो गया। अभी हम इसमें शामिल करेंगे टमाटर। टमाटर हमने शामिल कर दिया। हमने इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और तकरीबन 20 मिनट इसको पकने के लिए रख देंगे। 20 मिनट बाद आपसे मिलते हैं इंशाल्लाह। तक हमारे टमाटर सही अच्छी तरह से गल जाएंगे, फिर आपसे मिलते हैं इंशाल्लाह। बाकी प्रोसेस जो भी होगा वो आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह। माशाल्लाह टमाटर हमारे गल गए। अभी हम इसमें शामिल करेंगे दही। दही शामिल करने के बाद तकरीबन 15 मिनट और पकाएंगे, फिर आपसे मिलते हैं इंशाल्लाह। थोड़ा इसको मिक्स करेंगे। इसका आग हमने बंद कर दिए। तकरीबन 5 मिनट इसका आग बंद रखेंगे, उसके बाद फिर इसको दोबारा से पकाएंगे इंशाल्लाह। थोड़ी काली मिर्च शामिल करेंगे, इसे हमने शामिल कर दिया। अभी हम इसमें डालेंगे अदरक और हरा मिर्ची। तकरीबन 10 मिनट और दम देंगे। 10 मिनट के बाद आपसे मिलते हैं इंशाल्लाह। माशाल्लाह शनवारी कढ़ाई चिकन हमारी तैयार हो गई है। अभी हम इसमें थोड़ा सा धनिया शामिल करेंगे और उसके बाद आपको डिश आउट करके दिखाएंगे। पहले शामिल कर दिया था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपको डिश आउट करके दिखाते हैं। माशाल्लाह आप देख सकते हैं मटन चिकन शनवारी कढ़ाई हमारी तैयार हो गई है। आपको अच्छा लगे लाइक करें, शेयर करें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह शनवारी कढ़ाई हमारी चिकन तैयार हो गई।